फ्रेंड देखिए मेरे पास एक इंटेक्स का होम थिएटर है जिसमें हमारा ये देखिए इसको मैं FM मोड पर कर देता हूँ, लेकिन हमारे इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। जब मैं यहाँ वॉल्यूम के बटन को यहाँ टच करता हूँ तो फिर देखिए यहाँ पर मैंने कि जैसा कि बताया था कि इस दोनों पिनों को शॉर्ट करने पर हमारा जो वॉल्यूम था आ जाता था, तो इसकी वॉल्यूम बटन ख़राब है, बेस वाली भी ख़राब है और वॉल्यूम बटन भी ख़राब है। तो मैंने दोनों को यहाँ से रिप्लेस कर दिया। इसकी जगह पर मैं यहाँ देखिए दोनों बटन को सिंपली जिस प्रकार से सेम बटन निकली हुई है उसी प्रकार से मैं नई बटन को यहाँ न्यू बटन को इंस्टॉलिंग करके फिर आपको दिखाता हूँ। और अब इस बार जब देखेंगे तो हमारी आवाज़ भी आ जाएगी। तो चलिए मैं इन बटन को लगा कर दिखाता हूँ। फिर मैंने जैसा कि बताया था कि वॉल्यूम को चेंज करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो जैसे कि देखिए हमने वॉल्यूम को नया लगा दिया है, देखिए दोनों वॉल्यूम को नया इंस्टॉलिंग कर दिया है। और ये जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये पुराने वॉल्यूम है, ये पुराने वॉल्यूम ख़राब होने की वजह से हमारी हल्की आवाज़ आ रही थी, बिल्कुल ना मात्र की आवाज़ आ रही थी, आवाज़ तो आ ही नहीं रही थी। इसको हमने चेंज कर दिया है। इसको अब मैं ऐसे आपको चालू करके दिखा देता हूँ कि हमारे से आवाज़ आती है कि नहीं। देखिए मैं यहाँ से लाइन दे देता हूँ तो हमारा इसको मोड चेंज करता हूँ क्योंकि ये ऑक्स मोड में हमारा इसमें अभी आवाज़ आने लगी। मैं इसको पूरा फिटिंग करके फिर आपको दिखाता हूँ। पूरा फिटिंग कर दिया। फिटिंग करने के बाद इसको मैं यहाँ से पावर दे देता हूँ। पावर मैंने दे दिया। इसके बाद देखिए हमारा ऑक्स मोड में आ चुका है। इसको मैं FM मोड में ले जाता हूँ। FM मोड में ले जाने के बाद हमारा प्रॉपर्ली आवाज़ आ चुका है। तो इस प्रकार से आप लो साउंड की प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखें इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए।